Good morning, friends. Hope you are all doing fine. Friends, today we are going to learn the concept of joint stock company. So before that, we have learned the concept of sole proprietorship, partnership, cooperative society. Now, today we are going to learn the introduction of joint stock company. Now, what is joint stock company? Joint stock company means the company which is holding by the promoters of the company as well as the members of the company. Now, who are the members of the company? The members of the company means the shareholders of the company, right? So let's see. A company is an association of person. What they want to say? A company is an association of person formed for carrying out business activities and has a legal status independent of its members. Clearly, they want to say that a company is an association of persons formed. Why it is formed? For carrying out business activities and has a legal status independent of its members. The first thing we should know that a company can be divided into two parts. One is known as the private company and number two is the public company. Right? So that they want to say. Company is an association of person formed for carrying out business activities and has a legal status independent of its member. A company can be described as an artificial person because it is created by the law. As per the definition of Companies Act 2013, clearly says that it is an artificial, invisible and intangible. So company can be described as an artificial person having a separate legal entity, perpetual existence and a common seal. We can say the characteristics also. A company can be described as an artificial person, having a separate legal entity, alag entity hai uska, perpetual succession, matlab lambe samay ke liye, and having a common seal. The company form of organization is governed by the Companies Act 2013. Company form kaun govern kar diye? The company form of organization is governed by the Companies Act 2013. Naye act ke hisab se ye aaya hai. Right. As per section 2 of 20 of 13, a company means the company incorporated under this act or any other previous company law. Then comes the shareholders. Now, what is the shareholders? Shareholder ko kya kehte hai? Shareholders are the owners of the company. Bula jata hai. The shareholders are the owners of a company, while the board of director is the chief managing body elected by the shareholders. Dekho kya likha hai. ऑनर्स अलग होते हैं और मैनेजमेंट अलग करते हैं, ठीक है? इसलिए बोला गया है ऑनरशिप एंड मैनेजमेंट इज टोटली डिफरेंट. क्या लिखा है? द शेयर होल्डर्स आर द ऑनर्स ऑफ द कंपनी. क्लियर लिखा है द शेयर होल्डर्स आर द ऑनर्स ऑफ द कंपनी व्हाइल द बोर्ड ऑफ डायरेक्टर. बोर्ड ऑफ डायरेक्टर कौन है? इज द चीफ मैनेजिंग बॉडी इलेक्टेड बाय द शेयर होल्डर्स. यूजली द ऑनर एक्सरसाइज एन इनडायरेक्ट कंट्रोल ओवर द बिजनेस. The capital of the company divided into smaller part. Clear likha hai. The capital of a company is divided into smaller part is called share, which can be transferred free from one shareholder to another shareholder. Kya likha hai? The capital of the company, jo capital hai company ka, is divided into smaller parts. Chote chote bhag mein ise baata jata hai. The capital of a company divided into smaller part, which is called shares. Which can be transferred. क्या लिखा है? Which can be transferred freely from one space to the another space, one shareholder to another shareholder. Now, what are the features, characteristics? The first is the artificial person, right? Because it is formed by the law. कानून बनाती है. As per the Company Act 1956, ना पुराना है या फिर New Act के हिसाब से 2013 के हिसाब से कौन बनाती है? इसे कानूनी तरीके से बनाया जाता है. एग्जाम्पल है रिलायंस है, टाटा केमिकल्स है, टाटा कंपनी है, वो भी कोई भी एग्जाम्पल आप ले लो. सो व्हाट वी कैन से आर्टिफिशियल पर्सन. ए कंपनी इज एन क्रिएशन ऑफ लॉ. क्या लिखा है?
ये कंपनी इज अ क्रिएशन ऑफ लॉ एंड एग्जिट्स इंडिपेंडेंट ऑफ इट्स मेंबर. इंडिपेंडेंट मतलब उसको मेंबर से लेना देना नहीं है. क्या लिखा है, कंपनी इज अ क्रिएशन ऑफ लॉ एंड इट इज एंड एग्जिट्स इंडिपेंडेंट ऑफ इट्स मेंबर लाइक नेचुरल पर्सन, जैसे हम लोग रहते हैं वैसे. लाइक नेचुरल पर्सन कंपनी कैन ओन द प्रॉपर्टी, वो खरीद सकता है, इंकर डेब्ट कर्जा उठा सकता है, बोरो कर सकता है, एंटर इनटू कॉन्ट्रैक्ट कॉन्ट्रैक्ट एंटर कर सकता है, सू केस कर सकता है और दूसरे भी केस कर सकते हैं. बट इट कैन नॉट ब्रीथ ईट रन और टॉक एंड सो ऑन, देयरफॉर इट इज कॉल्ड एन आर्टिफिशियल पर्सन, इसलिए उसे आर्टिफिशियल पर्सन कहा जाता है. सो व्हाट वी कैन से आर्टिफिशियल पर्सन, ए कंपनी इज अ क्रिएशन ऑफ द लॉ, कंपनी इज अ क्रिएशन ऑफ अ लॉ and its exits independent of its member. Clear likha hai, company is a creation of law and it exits independent of its member. Like natural person, kya likha hai, like natural person a company can own property, incur debt, borrow money, paisa udhar le sakta hai, enter into a contract, sue and can be sued by the other, right? It cannot breathe nahi kar sakta. It cannot run, it cannot walk, and so on. Therefore, it is called an artificial person. उसे artificial person कहते हैं. Then comes separate legal entity. Separate legal entity का मतलब अलग से एक पहचान मिलना. उसे कहते हैं separate legal entity. From the day of its corporation, जैसे ही उसका business शुरू हो जाता है, a company acquires an identity. क्या लिखा है, फ्रॉम द डेज ऑफ इनकॉर्पोरेशन, जैसे जैसे इनकॉर्पोरेशन होता है, ए कंपनी एक्वायर्स एन आइडेंटिटी, कंपनी को क्या मिलता है, आइडेंटिटी मिलता है, डिस्टेंस फ्रॉम इट, किसके अलावा, डिस्टेंट फ्रॉम इट्स नंबर्स, डिस्टेंस फ्रॉम इट्स मेंबर्स, उनके मेंबर्स से उसको आइडेंटिटी मिलता है. इट्स एसेट्स एंड लाइबिलिटीज, क्या लिखा है, इट्स एसेट्स एंड लाइबिलिटीज आर सेपरेट, इट्स एसेट्स एंड लाइबिलिटीज आर separate from those of its owner, right? Owner ke alawa. The law does not recognize the business. The law does not recognize the business and owners at one and the same. Right? So, two points humne padhe, friends. The first is what? The first is artificial person. A company is the creation of law and exists independent of its member. Like natural person, company can own property and all. दूसरा है सेपरेट लीगल एंटिटी, अलग से उनको पहचान मिलती है, दैट इज सेपरेट लीगल एंटिटी. फिर एसेट्स एंड लायबिलिटीज आर सेपरेट फ्रॉम दोस ऑफ मेंबर. फॉर्मेशन, नाउ व्हाट इज फॉर्मेशन, द फॉर्मेशन ऑफ अ कंपनी, क्या लिखा है, फॉर्मेशन ऑफ अ कंपनी इज अ टाइम कंज्यूमिंग. सही बात है, अगर कंपनी को बनाना है तो उसमें बहुत टाइम लगता है, एक्सपेंसिव लगता है, कॉम्प्लिकेटेड प्रोसीजर लगता है, राइट? इसलिए बोला गया द फॉर्मेशन ऑफ अ कंपनी इज टाइम कंज्यूमिंग एक्सपेंसिव एंड कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस. इट इन्वॉल्व्स द प्रिपरेशन ऑफ सेवरल डॉक्यूमेंट्स एंड कॉम्प्लायंस विद सेवरल लीगल रिक्वायरमेंट. बहुत इंपॉर्टेंट है ये, राइट? बहुत सारा प्रोसीजर बिफोर इट कैन स्टार्ट द फंक्शनिंग, बिफोर फंक्शनिंग स्टार्ट करने के लिए. Incorporation of company is compulsory as under the Companies Act 2013 or any other previous company law. जैसे 1950s की बात करते हैं. As stated earlier, such company which are incorporated under Companies Act 1956 or any company law shall be included in the list of companies. Right? Next comes perpetual succession. मतलब ये पीढ़ी दर पीढ़ी चलती रहती है, right? लंबे समय के लिए होता है. A company being a creation of law, किसने बनाया, कानून ने. So it can be brought to an end by law only. कानून ही उसे बंद कर सकता है. It will only cease to exist when a specific procedure for its closure called winding up is completed. क्या वर्ड बोला है, winding up. Winding up मतलब बंद कर दो सब. Members may come and members may go. Shareholder आते हैं जाते, उससे कंपनी को फर्क राइट नहीं चलता, कंपनी चलती रहती है. Then comes control. कौन control करती है company को? The management and control of the affairs of the board of director is undertaken by the board of director. पूरा control किसके हाथ में रहता है? Board of directors.
विच अपॉइंट्स द टॉप मैनेजमेंट, जो टॉप मैनेजमेंट को अपॉइंट करते हैं, जिसे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स कहते हैं. ऑफिशियल्स फॉर रनिंग द बिजनेस, बिजनेस को चलाने के लिए द डायरेक्टर होल्ड अ पोजिशन, डायरेक्टर होल्ड अ पोजिशन ऑफ इमेंस सिग्निफिकेंस इंपोर्ट एज दे आर डायरेक्टली अकाउंटेबल टू द शेयर होल्डर फॉर वर्किंग ऑफ द कंपनी. द शेयर होल्डर हाउएवर डू नॉट हैव द राइट टू बी इन्वॉल्व टू डे टू डे रनिंग ऑफ द बिजनेस. शेयर होल्डर को रोज का जो काम हो रहा है उससे कोई मतलब नहीं रहता है. राइट. लायबिलिटी, लायबिलिटी किस क्या होता है, मेंबर्स की लायबिलिटी लिमिटेड होती है, यहाँ पे सबकी लायबिलिटी लिमिटेड होती है. द लायबिलिटी ऑफ द मेंबर इज लिमिटेड टू द एक्सटेंट ऑफ द कैपिटल कंट्रीब्यूटेड बाय देम इन द कंपनी. द क्रेडिटर कैन यूज ओनली द एसेट ऑफ द कंपनी टू सेटल देयर क्लेम सिंस इज द कंपनी कंपनी एंड नॉट द मेंबर्स दैट ओन्स द डेट. राइट. कहां तक वो कर्ज अपना चुका सकते हैं, उसके एसेट तक, बाकी कुछ नहीं कर पाएंगे. द मेंबर्स कैन बी आस्क्ड टू कंट्रीब्यूट द लॉस ओनली टू द एक्सटेंट ऑफ अनपेड अमाउंट ऑफ शेयर हेल्ड बाय देम. राइट. जितना उन्होंने पैसा नहीं दिया है. सो फ्रेंड, दिस आर द कॉमन सेल. राइट. नाउ लेट्स सी द कॉमन सेल. द कंपनी बीइंग एन आर्टिफिशियल पर्सन कैनॉट साइन इट नेम बाय इटसेल्फ. अपने नाम पे वो साइन कर नहीं सकता, तो उसको सील मिलता है. Therefore, every company is required to have its own common seal, which acts as the official signature of a company. Signature ki tarah kaam karti hai. Any document, jo document we do not carry the common seal of a company, is not the binding of a company. Jo isme nahi karta hai, jisme ye nahi hota hai, usko accept nahi kiya jata. Then comes risk bearing. The risk of loss of a company is borne by all the shareholders. कुछ हो जाता है तो शेयर होल्डर के पैसे सारे डूब जाते हैं. दिस इज लाइक द केस ऑफ अ सोल प्रोप्रेटरशिप और पार्टनरशिप फर्म वेयर वन और फ्यू पर्सन रेस्पेक्टिवली बियर द लॉस. इन फेस ऑफ फाइनेंशियल डिफिकल्टीज ऑल द शेयर होल्डर कंपनी हैव टू कंट्रीब्यूट द डेट टू द एक्सटेंट ऑफ द शेयर्स इन द कंपनीज कैपिटल. जितना उनका कैपिटल. द रिस्क ऑफ लॉस दस गेट सेपरेट ओवर अ लार्ज नंबर ऑफ शेयर होल्डर. लार्ज नंबर ऑफ शेयर होल्डर के बीच में जब बढ़ जाता है इसलिए बहुत आसान काम हो जाता है. Now comes merits, same to same ही है. पहला point, limited liability. इसमें क्या है? The liability of the member is limited to the extent of the share they have purchased. Right? Transfer of interest बहुत easy है. It's very easy to transfer the interest from one shareholder to the another shareholder. Especially public company में बहुत easy. It's very easy to transfer of ownership. ये बहुत बड़ा point है. थर्ड है परपेचुअल एग्जिस्टेंस. हमने पढ़ा लंबे समय के लिए. राइट. इट इज नॉट अफेक्टेड बाय द एंट्री और एग्जिट ऑफ अ मेंबर, रेजिग्नेशन, इंसॉल्वेंसी ऑफ एनी पर्सन. चलता ही रहेगा. स्कोप फॉर एक्सपेंशन. बिजनेस बहुत लंबे समय तक बढ़ता रहता है. स्कोप फॉर एक्सपेंशन बोलते हैं इसको हम. ठीक है. क्योंकि बहुत लोग काम करते हैं, मैनेजिंग डायरेक्टर होता है, सब कुछ एक सिस्टमेटिक तरीके से काम होता है. प्रोफेशनल मैनेजमेंट. राइट. कंपनी जो होती है इट इज मैनेज बाय द प्रोफेशनल. जो मैनेजिंग डायरेक्टर्स होते हैं, जो कंपनी के मैनेजर्स होते हैं, दे आर परफेक्टली क्वालिफाइड फॉर दिस पर्टिकुलर वर्क. तो ऑब्वियसली उनके पास एक अलग सा नॉलेज और अलग से स्किल होता है जिससे वो आगे बढ़ते हैं. लिमिटेशन. लिमिटेशन में क्या है? कॉम्प्लिसिटी इंफॉर्मेशन. इसे बनाने में बहुत प्रॉब्लम होता है. कंपनी फॉर्मेट करने का मतलब लॉट ऑफ लॉस आ गए, बहुत सारा कानूनी प्रॉब्लम्स होते हैं. राइट. डॉक्यूमेंट्स जैसे कि मेमोरेंडम एसोसिएशन आता है, आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन आता है, उसे बनाने में बहुत प्रॉब्लम आता है. लेकिन हम जानते हैं सोल प्रोप्रेटरशिप और पार्टनरशिप में ऐसा प्रॉब्लम नहीं आता है. लैक ऑफ सीक्रेसी. ये सबसे बड़ा पॉइंट है कि आप कंपनी में कोई चीज सीक्रेट नहीं रख सकते. फटाफट इंफॉर्मेशन बाहर आ जाता है. राइट. किसी को हम छुपा के कुछ नहीं रख सकते, तो आगे जाके राइट प्रॉब्लम्स कंपनी को हो सकता है. इम्पर्सनल वर्क एनवायरमेंट. राइट. ऑनरशिप एंड मैनेजमेंट अलग अलग रहता है, तो इसमें बहुत सारी चीजें होती है कि मन से कोई शायद काम नहीं करे, क्योंकि भाई मेरा तो लेना देना नहीं है, मेरा पैसा लगा नहीं है, तो शायद इस मन से राइट काम नहीं करते. लेकिन अभी ये बदल गया है. अभी जो प्रोमोटर्स होते हैं उनके पास शेयर होल्डिंग रहना पड़ता है. राइट. फिर है न्यूमरस रेगुलेशन. बहुत सारे रेगुलेशन गवर्नमेंट डालती रहती है उनके ऊपर, जिससे कि उनको कंट्रोल करने के लिए. क्या लिखा है? द फंक्शनिंग ऑफ अ कंपनी इज सब्जेक्ट टू मेनी लीगल प्रोविजन एंड कंपल्शन. ए कंपनी इज बर्डन विद न्यूमरस रिस्ट्रिक्शन
इन रेस्पेक्ट ऑफ एसएफ रिगार्डिंग ऑडिट करवाना, वोटिंग करवाना, फिलिंग ऑफ रिपोर्ट्स, प्रिपरेशन ऑफ डॉक्यूमेंट एंड इट्स रिक्वायर्ड टू ऑब्टेन वेरियस सर्टिफिकेट, राइट। बहुत सारी चीजें हैं जो उनको फॉलो करना पड़ता है। राइट, फिर आता है डिले इन डिसीजन मेकिंग। डिसीजन मेकिंग में बहुत टाइम लगता है क्योंकि आपको शेयरहोल्डर को मीटिंग बुलाना पड़ता है, उसे कहते हैं जनरल मीटिंग, एंड आफ्टर दैट वी कैन टेक वन पर्टिकुलर डिसीजन। इसलिए बोला है कंपनीज आर डेमोक्रेटिकली मैनेजमेंट थ्रू द बोर्ड ऑफ डायरेक्टर विच इज फॉलोड बाय द टॉप मैनेजमेंट, मिडिल लेवल मैनेजमेंट एंड लोअर लेवल मैनेजमेंट। कम्युनिकेशन एज वेल एज अप्रूवल ऑफ वेरियस प्रपोजल में कॉज डिलेज not taking decision but also acting upon. Oligarchic management, oligarchic matlab apni marzi se, right, democratic tarike se kaam nahi karna. In theory a company is a democratic institution wherein the board of directors are the representative of the shareholder who are the owners, hai na? Aisa theoretical mein hum bolte hain, ha bhai aisa hai, company is managed by the board of directors which is elected by the shareholders, those who are the owners, बोलते हैं। In practice, however, in the most large size organization, having a multitude of shareholder, the owner have minimum influence in terms of controlling or running the business. It is also because the shareholders are spread all over the country and a very small percentage attend the general meeting. ठीक है? Conflict in interest, अंदर ही अंदर क्या होता है, झगड़े होते हैं। Right, these are all the points, right? If you read it, you can write it in easily way. Now, friend, today we are going to learn the most important topic, difference between public company and private company. Ab ye kaisa hai, dekho. Public company mein clear likha hai, minimum 7 and maximum unlimited. While private company mein minimum 2 and maximum 200. Number of members kitne, number of director kitne hote hai public mein? 3. Private mein kitne hote hai? 2. इंडेक्स ऑफ मेंबर, पब्लिक कंपनी में कंपलसरी इंडेक्स बनाना पड़ता है, प्राइवेट में नहीं। इंडेक्स मतलब कितने मेंबर होते हैं। ट्रांसफर ऑफ शेयर, पब्लिक में कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं है, प्राइवेट में रिस्ट्रिक्शंस है। इनविटेशन टू पब्लिक सब्सक्राइब द शेयर, कैन इनवाइट द पब्लिक टू सब्सक्राइब शेयर, कैनॉट इनवाइट द पब्लिक टू सब्सक्राइब इट्स सिक्योरिटीज। टाइप्स ऑफ कंपनी, कंपनी के कितने टाइप्स थे। कंपनी कैन बी आइदर अ प्राइवेट और अ पब्लिक कंपनी। क्या लिखा है, कंपनी कैन बी आइदर अ प्राइवेट और अ पब्लिक कंपनी। दीज टू टाइप्स ऑफ कंपनीज आर डिस्कस इन डिटेल इन द फॉलोइंग पैराग्राफ। द फर्स्ट इज अ प्राइवेट कंपनी। देखो, ए प्राइवेट कंपनी मीन्स अ कंपनी विच रिस्ट्रिक्ट द राइट ऑफ मेंबर्स टू ट्रांसफर इज शेयर। दूसरा, इट हैज अ मिनिमम ऑफ 2 एंड अ मैक्सिमम ऑफ 200 मेंबर्स, excluding the present and the past employees. Does not invite the public to subscribe its securities. ये सब उसके characteristics हैं। It is necessary for a private company to use the word private limited after its name. If a private company contravenes any of the oversight provisions, it ceases to be a private company and loses all its exemptions and privilege to be this entitled. Right? चलो हाईलाइट कर लेते हैं और ये पढ़ लेते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये। प्राइवेट कंपनी मींस अ कंपनी, पहला, रिस्ट्रिक्ट द राइट ऑफ मेंबर्स टू ट्रांसफर द शेयर। पहला काम है कि वो अपना शेयर किसी को दे नहीं सकते, इजी है। दूसरा, मिनिमम, इट हैज अ मिनिमम ऑफ 2, दो लोग, और मैक्सिमम कितना जा सकता है, 200, एक्सक्लूडिंग द प्रेजेंट एंड द पास्ट। It does not invite the public to subscribe its shares and securities. तो clear लिखा है, private मतलब अंदर ही अंदर काम करना वैसा। तो पहले तो restrict the right to members to transfer its share, minimum 2, maximum 200, does not invite the public. Public को invitation नहीं दे सकते। 200 लोग अपने ही group में वो distribute कर सकते, share बेच सकते। It is necessary for a private company to use the word, कौन सा word? Private limited. हमने भी देखा है बहुत सारी company के पीछे word कौन सा लगता है? Private limited. After its name. If a private company contravenes any of the above four first provision, अगर private company ऐसा कुछ करती है, it ceases to be private company, बंद कर देते हैं, and loses all the exemption. सारे exemption जो government से मिलता है वो सब छूट जाता है, and privileges to which it is entitled.
The following are some of the privileges of a private company. क्या है? A private company can be formed by only two members, whereas seven people are needed from a public company. क्लियर लिखा है, देखो प्राइवेट में दो लोगों से हम स्टार्ट कर सकते हैं, लेकिन पब्लिक में ऐसा नहीं है, कम से कम सात लोग की जरूरत पड़ती है. फिर लिखा है देयर इज नो नीड टू इशू अ प्रॉस्पेक्टस, प्रॉस्पेक्टस इशू करने की जरूरत नहीं है, पब्लिक इज नॉट इनवाइटेड टू सब्सक्राइब द शेयर ऑफ अ प्राइवेट कंपनी. राइट, प्रॉस्पेक्टस मतलब एक तरह का डॉक्यूमेंट जिससे कि सामने वाले को पता चले सर शेयर के बारे में. अलॉटमेंट ऑफ शेयर्स कैन बी डन विदाउट रिसीविंग द मिनिमम सब्सक्रिप्शन. राइट, लेकिन पब्लिक में ऐसा नहीं होता. ए प्राइवेट लिमिटेड कंपनी कैन स्टार्ट बिजनेस एज सून एज इट्स सीन द रिसीव सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन. जैसे ही इनकॉर्पोरेशन का सर्टिफिकेट मिल जाता है वो अपना कामकाज शुरू कर सकता है. ए प्राइवेट कंपनी नीड टू हैव ओनली टू डायरेक्टर्स अगेंस्ट द थ्री डायरेक्टर्स इन केस ऑफ पब्लिक कंपनी. है ना, क्या लिखा है? ए प्राइवेट कंपनी नीड्स टू हैव ओनली टू डायरेक्टर्स, दो ही डायरेक्टर की जरूरत होती है, लेकिन पब्लिक में तीन डायरेक्टर. A private company is not required to keep an index. हमने उसके definition से पढ़ा था, index की जरूरत नहीं होती है. Public company उसका उल्टा. A public company means a company which is not a private company, right? It has a minimum of 7 members and no limit of the maximum members. No restrictions on the transfer of shares. It is not prohibited from inviting the public to subscribe its shares. Choice of the form of business organization. Right, ये हमारा syllabus में नहीं है. Right, repeating, it's not in our syllabus. Yes. अब ये पूरा comparison करके रखा है, very important man. क्या क्या हमने पढ़ा? Sole proprietorship है, partnership, Hindu undivided family, cooperative society and company. एक बार read करते हैं. Formation, sole proprietorship. मिनिमम लीगल फॉर्मेलिटीज, और पार्टनरशिप में ऑप्शनल, हिंदू में लेस लीगल फॉर्मेलिटी, कोऑपरेटिव में कंपलसरी रजिस्ट्रेशन, और कंपनी में रजिस्ट्रेशन कंपलसरी है. मेंबर, सोल प्रोप्रेटरशिप में ओनली ऑनर, पार्टनरशिप में मिनिमम 2 और मैक्सिमम 50, एटलीस्ट 2%, एटलीस्ट 10 एडल्ट, मिनिमम 2, पब्लिक 7, ऐसा सब. कैपिटल लिमिटेड, राइट, ancestral property, right, limited, large financial resources, liability, देखो सब में unlimited word, इसमें limited, इसमें limited, इसमें करता. Control and management, owner take decision, partner take decision, करता take decision, elected representative take decision, separate from ownership and management, continuity, right. तो ये friends पूरा topic है इसका, right, और साथ में completed that one now. ये पूरा समरी है, इफ यू रीड दिस यू विल गेट एवरीथिंग इन अ वेरी इजी वे. एक्सरसाइज आपको करना है, ठीक है, कंप्लीट करके आपको रखना है. ओके, तो ओनली लास्ट जो पोर्शन है वो एलिमिनेटेड है, वो नहीं करना है, बाकी सब आपको पढ़ना है. राइट, सो फ्रेंड्स थैंक यू फॉर लिसनिंग, वी आर स्टार्टिंग विद द थर्ड चैप्टर. ओके, थैंक यू.